हेलो बच्चों, वेलकम टू आवर चैनल फिजिक्स पटना से। आज के इस वीडियो में मैं आपको कॉन्वेक्स मिरर के बारे में बताने वाला हूं, जिसको हम डाइवर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। तो इसके लिए हमारे पास लेजर है, मोनोक्रोमैटिक लाइट का सोर्स। ये दो लेजर हमने रखा, आपको दिख रहा होगा। इससे जो लाइट रेज निकल रही है एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब आइए देखते हैं कि मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद इन लाइट रेज का क्या होता है। देखिए, जैसा आपको दिख रहा होगा कि जो पैरेलल बीम ऑफ लाइट रेज है, हमारा इंसिडेंट रेज, ये इस मिरर को स्ट्राइक करके रिफ्लेक्ट होने के बाद एक दूसरे से दूर जा रहा है, डाइवर्ज कर रहा है। इसीलिए इस मिरर को हम डाइवर्जिंग मिरर भी बोलते हैं, क्योंकि ये लाइट रेज को रिफ्लेक्शन के बाद एक दूसरे से दूर भेज देता है, डाइवर्ज करवा देता है ना। ये आपको दिख रहा होगा इसमें।